Okay, starting with numerical number 9. The threshold wavelength of tungsten is given to us. This is threshold wavelength, so let's represent it with not over here. That is 2.76 into 10 raised to minus 5. If I want to convert it into meter, so I'll have to multiply it with 10 raised to, see, simple है, 1 meter is equal to 100 centimeter. So 1 centimeter is equal to 1 upon 100 meter. भूल जाओ तो एग्ज़ाम में 1 upon 100 is nothing but 10 raised to 2, that is 10 raised to minus 2 meter. Okay, is equal to 1 centimeter. That is minus 5 minus 6 7. पॉइंट को यहाँ शिफ्ट कर दो. अगर पॉइंट को यहाँ शिफ्ट कर रहे हैं तो ऑफ कोर्स दिस इज़ पॉजिटिव साइड एंड आई एम शिफ्टिंग द पॉइंट, तो नेगेटिव आएगा पावर में. इसको मैं कर देती हूँ 2760. 3 डिजिट मूव किया तो 10 रेज़ टू माइनस 3. दिस 10 रेज़ टू माइनस 7. 5 6 7. ये क्या हो गया? 10 रेज़ टू माइनस 10 मीटर. 2760 इंटू 10 रेज़ टू माइनस 10 मीटर, दैट इज़ 2760 एंगस्ट्रॉम. ओके, ये हो गया. ठीक है. फर्स्ट क्वेश्चन, एक्सप्लेन वाई no photoelectrons are emitted when the wavelength is more than threshold wavelength. इससे ज़्यादा अगर मैं wavelength कर दूँ तो photo electrons emit नहीं होते. अब we all know that for any photosensitive material, अगर कोई photosensitive material है, for photosensitive material photons गिरेगा, मतलब एक लाइट गिरेगी, एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट गिरेगी इसके ऊपर, मटेरियल के ऊपर. ठीक है. सो फोटॉन्स की जो भी एनर्जी होगी वो इलेक्ट्रॉन्स एब्जॉर्ब करेंगे, फिर इलेक्ट्रॉन्स बाहर आएंगे. राइट. तो फोटॉन की एनर्जी इज़ गिवन बाय फॉर्मूला एच म्यू, दैट इज़ एच सी अपॉन लैम्डा. अच्छा, अब अगर मैं वेवलेंथ इंक्रीज़ करती हूँ, एनर्जी ऑफ फोटॉन डिक्रीज़ होती जाएगी. ठीक है. तो ये जो लाइट गिरी, ये लाइट में जो फोटॉन्स थे उनकी एनर्जी ही डिक्रीज़ हो गई, तो इलेक्ट्रॉन को तो एनर्जी कमती से कमती मिलेगी, बहुत कमती इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी. और एकदम वेवलेंथ ज़्यादा बढ़ा दिया तो एनर्जी एकदम ज़्यादा कम हो गई. तो फोटॉन के पास इलेक्ट्रॉन को देने के लिए एनर्जी नहीं बची. इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी नहीं है तो इलेक्ट्रॉन बाहर कैसे आएगा? इसलिए होता क्या है, फोटो इलेक्ट्रॉन्स आर नॉट emitted व्हेन द वेवलेंथ इज़ इंक्रीज. ये थ्रेशोल्ड वेवलेंथ को क्रॉस कर दिया हम लोग ने, तो फिर फोटो एमिशन बंद. दैट इज़ द रीज़न विच आई हैव एक्सप्लेन्ड यू. सेकेंड थिंग, so you can write over here, for a photosensitive material, part of the energy of photon, ऐसे बोल दो, energy of photon is utilized by the electron to come out of the metal. ठीक है. but by increasing the wavelength beyond this lambda naught, ठीक है, by increasing the wavelength beyond this lambda naught, what it happens, decreases the energy of the photon. An electron does not have energy to escape from the metal surface. You can write this. ठीक है. Second question, what will be the maximum kinetic energy of the electrons? Find out करना है kinetic energy maximum, which is given by formula h mu minus phi naught, और दूसरा h c upon lambda minus phi naught. ठीक है. फर्स्ट केस, इन ईच ऑफ द फॉलोइंग केसेस. तो पहले फर्स्ट केस देखते हैं. इफ अल्ट्रावायलेट रेडिएशन ऑफ वेवलेंथ लैम्डा 1.80 इंटू 10 रेज़ टू माइनस 5 सेंटीमीटर. सो वी हैव वेवलेंथ गिवन टू अस, मीन्स विल फॉलो दिस वाला फॉर्मूला, दैट इज काइनेटिक एनर्जी एच सी लैम्डा. मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू एच सी अपॉन लैम्डा माइनस फाई नॉट. सो वी हैव एच, दैट इज एच इंटू सी हमको पता है 12500 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, लैम्डा एंगस्ट्रॉम में चाहिए.
कितना लेमड़ा दिया हुआ है 180 इंटू 10⁻⁵ सेंटीमीटर। इसको कन्वर्ट करें, यूवी रेज का है 1.80 इंटू 10⁻⁵ सेंटीमीटर। कैसे कन्वर्ट करेंगे, 3 डिजिट के आगे लेके जाओ तो ये हो जाएगा 1800 इंटू 10⁻³ इंटू 10⁻⁵, और सेंटीमीटर को मीटर में करो 10⁻², ये आ गया मीटर में। सो ये हो गया 1800 10⁻10 मीटर, दैट इज़ 1800 एंगस्ट्रॉम। तो अब मैं यहाँ पर 1800 ले सकती हूँ, ये ज़ीरो कट गया। अच्छा, वर्क फंक्शन ये फॉर्मूला है, वर्क फंक्शन इज़ h u0, दैट इज़ h c अपॉन लेमडा नॉट। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, h इंटू c 12500। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ कितना है 2760 कट करो। फिर यहाँ पर तुम एंटी लॉग यूज़ कर लो, एंटी लॉग जो भी यूज़ करना है, एंटी लॉग यूज़ करते हैं, दैट इज़ log ऑफ 1250 माइनस log ऑफ 276। सो एंटी लॉग ऑफ 4 डिजिट्स 3 पॉइंटर, 3 डिजिट्स 2 पॉइंटर। 12 का 5 चेक करेंगे, 12 का 5 इज़ 0969 0969 0969। 27 का 6 देखेंगे, 27 का 6 है 4409 4409। सब्ट्रैक्ट करो, 3.069 माइनस 2.4409 69 4409। 9 minus 9 is 0, 6 minus 0 is 6, 9 minus 4 is 5, ये हो गया 2, 10 minus 4 is 6, मिल गया। सो एंटी लॉग 0.6560। 65 का 6 देखेंगे, एंटी लॉग में 65 का 6 4529। एक नंबर के बाद पॉइंट के आगे 0 है तो इंटू 10⁻�0 मतलब 1। 9 को कट करो, +1 यहाँ कर दो तो हो गया 4.53 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये मिल गया φ0, तो 4.53 18 की टेबल से कट करेंगे। 18 टू 16, 2 1 2, 3 36 9, 18 9 चेक नहीं, 18 6 6 8 48 4, 6 1 6 108, 18 7 7 8 56 5, 7 1 7 और 5 126 हो गया रे। 18 1 18 6 108, 125 माइनस 108 कितना बचेगा, 15 में से 8 निकालो, 7 17 पॉइंट लगा दो, 170 आ गया है। 89 चेक करते जाओ, 89 8 9 72, 7 9 1 9 प्लस 7, 9 1 9 प्लस 7 162। सो 9 162 हो गया 6 10 8 80। तो 18 2 36, 18 4 चेक करूँ, 4 8 32, 3 4 1 4, 5 6 7 72 मिल गया। 18 4 72 बस हो गया। तो इट इज़ 6.94 माइनस 4.53, माइनस करके चेक करो, 6.94 माइनस 4.53, 4 minus 3 is 1, 9 minus 5 4, 2.41। इट शुड बी 2.41। हाँ सही है, मैं वही चेक कर रही थी। 2.41 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बिकॉज ये भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, वर्क फंक्शन भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। सो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी विल बी दिस फॉर यूवी लाइट। ओके, जब यूवी लाइट है तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स विच आर रिजेक्टेड ये होगी, इलेक्ट्रॉन्स की ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगी। नेक्स्ट इज रेडिएशन ऑफ फ्रीक्वेंसी 4 × 10⁻15 हर्ट्ज इज मेड इंसिडेंट ऑन द टंगस्टन। सपोज ये सरफेस है, इस पर फ्रीक्वेंसी जो रेडिएशन पड़ रहा है उसकी ये फ्रीक्वेंसी है, तो जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे उनकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी वो फाइंड आउट करना है। सो हियर वी हैव फॉर्मूला, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम इज़
h mu minus phi naught. h is 6.63 into 10 raised to minus 34. फ्रीक्वेंसी कितना है 5 into 10 raised to समथिंग देख लेते हैं 5 into 10 raised to 4 into 10 raised to 15 4 into 10 raised to 15 माइनस फाई नॉट कितना आया अपने को अपन ने कैलकुलेट किया 4.53 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में 4.53 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ये 6.6 किस में है जूल में। इसको इलेक्ट्रॉन में करने के लिए हम लोग को 1.6 इंटू 10 रेज टू माइनस 19 अभी सब हो गया इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ठीक है 10 रेज टू माइनस 19 और ये है 4 इंटू 10 रेज टू पॉजिटिव 15 माइनस करो 34 माइनस 15 कितना बचेगा 14 में से 5 निकाल दो 9 19 बचेगा। हाँ 19 ही बचेगा माइनस 19 बचेगा। तो ये सब कैंसिल हो गया 6.63 अपॉन 1.6 माइनस 4.53 और ये रहा 4 ये 4 नहीं भूलना। सो 6.63 ये 1.6 को मैं बना देती हूँ 10 तो ये जगह 16 और यहाँ है मेरे पास 4 माइनस 4.53 4 1 ज़ा 4 4 ज़ा 16 4 1 ज़ा 4 4 7 ज़ा 28 4 6 ज़ा 24 2 बचा 4 5 ज़ा 20 3 बचा 30 4 7 ज़ा 28 so it is 1.657 minus 4.53 1.657 minus 4.53। अच्छा यहाँ पर एक गड़बड़ ये देखो ये 10 हम लोग भूल गए तो ये इंटू 10 है तो ये हो जाएगा 16.57 माइनस 4.53। देखा कितनी सिली मिस्टेक्स होती है 16.57 4.53 7 minus 3 is 4 0 6 minus 4 2 12.04 electron volt will be the maximum kinetic energy of the electrons emitted and the frequency of the incident radiation is 4 into 10 raised to 15 hertz.